ये धान की खड़ी फसल है। अभी कच्ची बालियां आपको देखने में आ रही होंगी। अभी भी ये धान की फसल तैयार नहीं है और कुछ धान की प्रजातियां ऐसी हैं जो उधर पीली पीली बालियां दिख रही हैं, वो फसल पककर तैयार है। और मौसम बुरी तरह ख़राब है। अगर बारिश होती है तो इसके लिए तो कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन उस फसल के लिए ये नुकसानदायक है। अब देखें प्रकृति क्या मजाक करती है किसान भाइयों के साथ।